الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا قال النبي صلى الله عليه وسلم كل مولود يولد على الفطرة فأبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في أول كلامنا اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في أوسط كلامنا اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في آخر كلامنا معزز اسلامی خواتین اللہ تبارک تعالی نے ہمیں دنیا میں امتحان اور آزمائش کے لیے بھیجا اور یہ دیکھنے کے لیے بھیجا کہ کون جنتی ہے اور کون دوزخی ہے اس دنیا میں آنے کے بعد اللہ تبارک تعالی نے ہر چیز کی حقیقت کو بتا دیا کون سا راستہ جنت کا ہے کون سا راستہ جہنم کا ہے اور دنیا کی جو چیزیں چمک دمک کے ساتھ رنگ رونق کے ساتھ آب و تاب کے ساتھ چمکتی دمکتی دکھائی دیتی ہیں انسان کا مزاج بچے کے بچپنے کی طرح ہے کہ بچہ جب کسی چمکتی ہوئی چیز کی طرف دیکھتا ہے تو لپکنے کی کوشش کرتا ہے آگ روشن ہے موم بتی جلائیے چراغ جلائیے بچہ یہ نہیں سوچتا یہ مجھے نفع پہنچانے والی چیز ہے یا نقصان پہنچانے والی چیز ہے بچے کی کوشش یہی ہوتی ہے کہ اسے اٹھائے اور منہ میں ڈالے اور پھر ہر کھلونا کھیلنے والی چیز حرکت کرنے والی چیز بچے کو اپنی طرف مائل کرتی ہے چاہے وہ اس کے لیے نفع دینے والی چیز ہو یا نقصان دینے والی چیز ہو اس کی اسے کوئی پرواہ نہیں ہوتی دنیا میں انسان آنے کے بعد یہ دنیا بھی انسان کے حق میں کھلونا ہے کیا عقل مند کیا بے وقوف کیا پڑھے لکھے کیا جاہل کیا مرد کیا عورت آپ دیکھیں سب کے سب اس کے پیچھے لگے ہوئے ہیں ہر عورت کی تمنا یہ ہے کہ میرے سر سے لے کر پیر تک میں سونے میں چاندی میں ڈھکی ہوئی رہوں اور قیمتی سے قیمتی کپڑے وہ جسم پر جو جسم فنا ہونے والا ہے نیست و نابود ہونے والا ہے اور جس جسم پر موت طاری ہونے والی ہے اور جو جسم آج رہتا ہے وہ کل نہیں رہتا بچپنے میں ہماری آنکھیں جو کام کرتی تھیں ہم جتنا دوڑتے تھے کھیلتے تھے کچھ نہیں ہوتا تھا نہ پیروں میں درد ہوتا تھا نہ کمر میں درد ہوتا تھا نہ آنکھوں کو چشمے کی ضرورت تھی نہ دانتوں کے لیے ڈینٹسٹ کے پاس جانے کی ضرورت تھی اس حساب سے اللہ تبارک تعالیٰ نے اس وقت وہ طاقتیں دی لیکن انسان جوں جوں آگے بڑھتا ہے جوان ہوتا ہے اور جوانی کے بعد بڑھاپے کی منزل میں 40 سال کے بعد بلکہ آج کل تو 35 سال کے بعد انسان کی زندگی کا جو سورج ہے وہ غروب ہونے لگتا ہے نہ آنکھیں وہ رہتی ہیں نہ پیروں کی طاقت وہ رہتی ہے نہ اس کا قوت ہاضمہ وہ رہتا ہے نہ معدہ وہ رہتا ہے پہلے آپ نے دیکھا ہوگا اسکولوں کے باہر کنکڑی بکتی ہے موز کیلا سیتاپھل جامن اور پھر آم کی کیریاں بچے بڑے شوق سے آپ کو بھی اگر اپنا اسکول کا زمانہ یاد رہا ہوگا تو وہ دن
याद रहे होंगे कि बहुत कम पैसों के अंदर स्कूल के बाहर ये चटपटी चीजें मेवे फ्रूट भी जाया करते थे। ना कोई ये कहता कि इनके खाने से गले आ जाते हैं, ना कोई ये कहता कि इनके खाने से सर्दी हो जाती है, ना कोई ये कहता इनसे फूड इन्फेक्शन हो जाता है कि इन पर मक्खियां बैठी हुई रहती हैं और सड़क पर धूल है और मिट्टी है और गाड़ियों का धुआं है, सब कुछ खा जाते थे। अल्लाह ताला सेहत और आफियत के साथ रखा हुआ था। आज बंद डिब्बे ISI मार्क के खाने खा रहे हैं, हॉस्पिटलों के अंदर कतार लगी हुई है, मेडिकल शॉपों के अंदर कतार लगी हुई है। आज कोई कारोबार कमजोर हो तो कमजोर हो, लेकिन डॉक्टरों का कारोबार बामे उरूज पर है, हॉस्पिटल का और नर्सिंग होम का कारोबार बामे उरूज पर है। और कोई दुकान खाली हो तो खाली हो, लेकिन मेडिकल शॉप आप देखेंगे कि एक जमले गफीर मर्दों की और औरतों की तादाद, बच्चों की बूढ़ों की तादाद, एक बहुत बड़ी तादाद वहाँ पर जो है दवाएं खरीदने के अंदर मसरूफ है। तो ये क्या है, ये बीमारियों का जमाना और ये दवा दारू का इलाज का मुआवजे का जमाना। अल्लाह तबारक ताला ने पहले ही बता दिया था कि इस दुनिया के खिलौने से तुम धोखे में ना आना। ये बच्चे के सामने उस जो है मशाल की तरह है जिसके अंगारे हवाओं के अंदर लहरा रहे हो और जिसकी आग फिजा के अंदर नाच रही हो। जैसे बच्चा धोखे में आता है, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को जब बीवी आसिया और फिरौन ने गोद ले लिया, समंदर के अंदर डिब्बे में जा रहे थे, वो लंबा वाकिया है। आप जानती हैं कि उस वक्त फिरौन अपने महल के अंदर अपनी बेगम बीवी आसिया रजी अल्लाह तआला अन्हा के साथ बैठा हुआ था, और जब वो डिब्बा जा रहा था तो उसको बड़ी हैरत हुई कि फैलते मौजों के अंदर समंदर के अंदर भी समंदर में ये डिब्बा और ताबूत क्या है। ताबूत को उठाने का हुक्म दिया और दरबार लाने का हुक्म दिया गया, और दरबार में आया तो उसको जूं ही खोला लग रहा था कि एक आफताब और एक महताब जमीन पर शुरू हो चुका है, और उसके चेहरे से निकलने वाली नूरानी शुआओं से आंखें बांध पड़ती जा रही हैं, और जिस्म से फूलों से ज्यादा खुशबू और कलियों से ज्यादा तबस्सुम और मुस्कुराहट उसके जिस्म से जो है आ रहा था। तो उसे देखकर फिरौन ने कहा कि अरे भाई ये धोखा हो सकता है, इसलिए कि हमारे पंडितों ने हमसे कहा, जादूगरों ने कहा कि बच्चा एक आएगा हमारी हुकूमत को खत्म करके रख देगा। तो बीवी आसिया ने कहा अरे तुम भी बड़े बेवकूफ किस्म के आदमी हो। फिरौन अपनी बीवी को बहुत चाहता था, बहुत सम्मान देता था, बहुत इज्जत किया करता था, एक चीज की एक सुई की कमी एक तागे की कमी उसे महल के अंदर नहीं रखा था, उसके साथ नहीं रखा था। बहुत आराम के साथ, बहुत राहत के साथ उसको हजरत बीवी आसिया के साथ वो मामला कर रहा था। और बीवी आसिया ने कहा रजी अल्लाह तआला ना, अरे यार तुम इतने बड़े आदमी होकर और फिरौनियत का दावा कर कुरान खुदाई का दावा कर आप कह रहे हैं, अरे आपसे नहीं सुहाता, ये मासूम बच्चा आपकी ताकत से टक्कर लेगा, कुव्वत से टक्कर लेगा। तो चुनाचे ले लिया बीवी की बात मानकर फिरौन ने। और जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को होश आया और कुछ जो है चलने फिरने और सोचने समझने के लायक हुए, तो फिरौन हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को वो चाहता था, मेरी माए और बहने अल्लाह तबारक ताला का दस्तूर देखें, अल्लाह तबारक ताला का कानून देखें कि हिदायत को अगर चमकाना हो, हिदायत के फैसले करना हो, अल्लाह तबारक ताला गुमराही के घर के अंदर अल्लाह हिदायत की शमा को गुल कर सकता है। और मेरे अल्लाह का अजीब मामला है कि अगर जलालत की आंधी चलाना हो इब्राहिम अलैहिस्सलाम के घराने में बाप आदर के जरिए से बुत परस्ती को रिवाज मिलता है और बुत परस्ती की आंधी वहाँ फरोग पाती है, और हजरत नूह अलैहिस्सलाम के घर में उनका साहिबजादा और उनका बच्चा खुद जो है लीडर होता है गुमराह लोगों का और बदमाश लोगों का, हजरत सैयदना लूत अला नबीना अलैहिस्सलाम के घर के अंदर उनकी बीवी खुद उनकी नबूवत की मुखालिफ होती है और रिसालत की मुखालिफ होती है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु के घराने के अंदर अबू लहब अबू जहल दूर के रिश्तेदारों में शुमार होता था, और आज अबू तालिब आपके अरीजा अकरीबा में शुमार होते थे, लेकिन
ہدایت کے جھونکوں کا اثر اور نسیم ہدایت کے ہواؤں کا اثر نہ خواجہ ابو طالب پر ہوا، نہ ابو جہل پر ہوا، نہ ابو لہب پر ہوا، نہ عقبہ شیبہ، نہ اہل مکہ پر جو کسی نہ کسی درجے میں آپ کی قرابت داری کے اندر آیا کرتے تھے۔ میرے اللہ تعالیٰ کی مرضی ہے جس کو اللہ نے کلام پاک کے اندر ارشاد فرمایا، اِنَّكَ لَا تَهْدِي مَنْ أَحْبَبْتَ وَلَٰكِنَّ اللَّهَ يَهْدِي مَنْ يَشَاءُ، اے لوگو جس کو چاہے وہ تم ہدایت نہیں دے سکتے، اللہ تعالیٰ جس کو چاہتا ہے ہدایت دیتا ہے۔ ہمارا کام راستہ بتا دینا ہے، بیوی کا کام یہ ہے کہ خاوند کو بتائے کہ داڑھی منڈانا حرام ہے، خاوند کو بتائے آپ تہجد کو جب جائیے، آپ نماز کو جب جائیے، آپ حرام لقموں سے پرہیز کیجئے، آپ چٹ فنڈ سے پرہیز کیجئے، میں صبر کر لوں گی، میں تین وقت کا کھانا ایک وقت کے اندر کھا لوں گی، ایک دن روزہ رکھوں گی اور ایک دن میں پیٹ پر پتھر کی سنت کو پورا کر لوں گی، لیکن آپ حرام کی طرف قدم نہ اٹھائیے، میں چیٹڑوں کی کپڑوں کے اندر اپنی زندگی گزار لوں گی، یہ چار روز کی زندگی جھوپڑی کے اندر میں گزار لوں گی، مجھے قبر کی پڑی ہے، مجھے تمہارے آخرت کی پڑی ہے، اے میرے خاوند، میرے شوہر، میرے سرکار، حرام کی طرف قدم مت اٹھائیے، آپ اپنے چہرے کو نبی کے چہرے سے مزین کیجئے، آپ میں جب اٹھتی ہوں تہجد کو، حدیث پاک سے نبی کریم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بیوی جب جگتی ہے اور اپنے خاوند کو نماز کے لیے جگاتی ہے اور خاوند اٹھتا نہیں اور بیوی پانی کے چھینٹے اس کے منہ پر مارتی ہے، یا خاوند اٹھتا ہے اور بیوی کو جگاتا ہے اور پانی کے چھینٹے اس کے منہ پر لگاتا ہے، حدیث پاک میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اس عمل سے اللہ تعالیٰ مسکرا دیتے ہیں، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اس چیز کو بیان کیا، راوی بیان کرتے ہیں حدیث کو بیان کرنے والے، کہ اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دندان مبارک آپ کے مبارک داغ کی کوچلیاں نظر آ گئی، آپ ایسے ہنس بیٹھے، تو میری مائیں اور بہنیں یہ وہ عمل ہے جو نبی کو راضی کرنے والا ہے، اللہ کو راضی کرنے والا ہے، ہماری صبح کی شروعات اللہ کی رضا مندی سے ہو اور نبی کی رضا مندی سے ہو اور شیطان کی نافرمانی سے ہو، ہمارے گھر کے اندر ڈھیلا بھی آئے گا سونا بن جائے گا، ہمارے گھر کے اندر تھیلا بھی ٹاٹ کا کپڑا بھی آئے گا مخمل بن جائے گا، لیکن میری مائیں اور بہنیں ہماری شروعات اللہ کی ناراضگی سے ہو، نبی کی ناراضگی سے ہو، شریعت کی ناراضگی سے ہو اور شیطان کو خوش کرنے سے ہو۔ صبح سویرے وہ جو رات کو ہم ٹی وی دیکھا کرتے تھے اور اس کا ریموٹ ہمارے تکیے کے نیچے رہ گیا، اب اٹھے پہلے تو تہجد گئی اور دوسرے فجر کی نماز گئی اور تیسرے اشراق کی نماز گئی، حدیث پاک میں آتا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو فجر کی نماز پڑھے بغیر سوتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے ناک کے خیشوں میں، ناک کے بانتے میں شیطان کے ذریعے سے پیشاب کروا دیتا ہے، وہ پیشاب کو سن کر وہ نماز کو اٹھ نہیں پاتا۔ آپ کے گھرانے میں ایک مرد یا ایک عورت، ساسو ماں، خسر جی یا خامن نماز کے لیے اٹھ رہے ہیں اور بقیہ لوگ نہیں اٹھ رہے ہیں، اس کا صاف مطلب یہ ہے کہ شیطان ان تمام افراد کے ناک کے بانتے کے اندر پیشاب کر چکا اور اس کے نشے میں اور اس کی بدبو میں مست ہو کر انہوں نے تہجد کو چھوڑ دیا، فجر کو چھوڑ دیا، اشراق کو چھوڑ دیا، اور جس کی صبح شیطان کے پیشاب کو سونگھنے سے ہو، اللہ کو ناراض کرنے سے ہو، فجر کی نماز چھوٹنے سے ہو، میری مائیں اور بہنیں اللہ کی عزت و جلالت کی قسم اس گھر کے اندر سونے کے پہاڑ آ جائیں، مرد سونے کا کاروبار کرتا ہو، ریشم کی ساڑیوں کا کاروبار کرتا ہو، مجھ سے تحریر لکھوا لو، میں اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں اس گھر میں امن نہیں آ سکتا، اس گھر میں سکون نہیں آ سکتا، اس گھر میں چین نہیں آ سکتا، اگر سونا بھی آئے گا وہ پیشاب کا ڈھیلا بن جائے گا، اگر روپیہ آئے گا، اگر پیسہ آئے گا، اگر دوا بھی آئے گی، اگر ٹانک بھی آئے گی، یہ تمام چیزیں مصیبت کا ذریعہ بن جائیں گی۔ میری مائیں اور بہنیں انسان
अपने दौलत के बलबोते पर चश्मा तो खरीद सकता है, आंखों की बीनाई नहीं खरीद सकता। अपने दौलत के बलबोते वो बिस्तरा तो खरीद सकता है लेकिन नींद नहीं खरीद सकता। अपने दौलत के बलबोते खाना और सालन और बिरयानी तो बना सकता है लेकिन पेट की आसूदगी और जिस्म की राहत नहीं खरीद सकता। अपनी दौलत के बलबोते हिंदुस्तान और बेंगलोर के कीमती डॉक्टर से कंसल्ट तो कर सकता है लेकिन सेहत नहीं खरीद सकता। मेरी माँ और बहने, इंसान अपने बंगले को, अपने अपार्टमेंट को, अपने घर को संगमरमर से सरदार महल जैसा हसीन और मुजयन तो बना सकता है लेकिन अपने घर के अंदर आराम और सुकून नहीं आ सकता। उस घर में आराम आएगा जिस घर की शुरुआत अल्लाह के नाम से होगी। रात में लेटते लेटते बेहुदा और फाहिश औरतों का नाच देखकर लेट गए, फिल्म देखकर लेट गए, गाना देखकर लेट गए, सिनेमा देखकर लेट गए, ना दुआ याद रही, ना दरूद याद रहा, ना जिक्र याद रहा, ना वजू करना याद रहा। हदीस पाक में आता है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो बावजू बिस्तर पर जाता है अयतुल कुर्सी 3 मरतबा पढ़ता है, सूरह फातिहा, सूरह कुल हुवल्लाह, सूरह फलक और सूरह नाम 3-3 मरतबा पढ़ता है, हदीस पाक के अंदर आता है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अगर वो मर जाता है उसी हालत के अंदर तो उसमें और जन्नत में कोई फासला नहीं रहता। उसे गुस्ल देते हैं फरिश्ते, उसे उठाते हैं फरिश्ते। बताहे दुनिया के अंदर गसाल और मौजिन आकर मर्द को गुस्ल देता है, औरत को गसालन औरत गुस्ल देती है लेकिन हकीकत में फरिश्ते उसको गुस्ल देते हैं, उसको कफन पहनाते हैं और कहते हैं या अय्युहा नफ्सुल मुत्मइन्ना, ऐ नफ्स मुत्मइन्ना इर्जिई इला रब्बिकि राधियतन मर्दिया, अपने रब की तरफ हंसी खुशी तो लौट कर आ जा। वत्कुली फी इबादी, मेरे नेक बंदों में शामिल हो जा। वत्कुली जन्नती, मेरी जन्नत के अंदर दाखिल हो जा। और जो दुनिया के पीछे पड़ते हैं, ड्रामों के पीछे पड़ते हैं, टीवी के पीछे पड़ते हैं, नाच गाने के पीछे पड़ते हैं, सिनेमा के पीछे पड़ते हैं, बुराइयों के पीछे पड़ते हैं, खामिन थका हुआ आया बिस्तर पर, तकिए पर सर लगाया और फिर गीबतें शुरू हो गई। अजी तुम्हारी माँ ने ऐसा किया है, अजी तुम्हारी बहन ने ऐसा किया है, अजी तुम्हारे भाई की बीवी ने ऐसा किया है। हदीस पाक में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुरान शरीफ के अंदर आया है बल्कि क्या तुम में का कोई आदमी पसंद करेगा अपने मरे हुए भाई के गोश्त को खाना, अरे वो बेचारा थक कर हार कर कारोबार की तकलीफ में मशक्कत में चूर चूर होकर घर में आया, तो आप उसको जमजम खिलाते, मदीने का खजूर खिलाते, कलाम पाक सुनाते, बुजुर्गों के वाकियात सुनाते, हिकायत उस सहाबा सुनाते, फजाइल आमाल का सबक सुनाते, लेकिन ये कहने के बजाय माँ की गीबत और बहनों की गीबत और बच्चों की गीबत और फिर देवरों की और देवरानों की गीबत। कुरान कहता है कि तुम मरे हुए भाई का गोश्त खा भी रहे हो और खिला भी रहे हो। मेरी माँ और बहने, कहाँ से घर में सुकून आ सकता है, कहाँ से चैन आ सकता है। असल ये है कि हम इस चमकती दमकती दुनिया को सब कुछ हमने समझ लिया है, हमने ये समझा। मैं अल्लाह की कसम, मेरी माँ और बहने, मेरी बात को समझे ना समझे और मेरी बात का यकीन करें ना करें, मैं अल्लाह की कसम खाकर कहता हूँ, मैंने जिंदगी में कभी अपने मकान की तरफ तवज्जो नहीं दी। कोई पूछता भी है कि मौलाना साहब आप अपना मकान कहाँ बना रहे, तो मैं कहता हूँ मदीने तय्यबा में जन्नतुल बकी में अल्लाह ने मेरा मकान बना दिया है। अगर अल्लाह ने मेरा सफर करवाया तो वहाँ इंशाअल्लाह मेरा मकान होगा। अगर मैं हिंदुस्तान में यहाँ किसी वजह से कब्र में डाल भी दिया जाऊँ तो मेरा चैलेंज है, मैं कहता हूँ कि 3 दिन के बाद खोद कर देखना, इंशाअल्लाह यहाँ से अल्लाह ताला जन्नतुल बकी लाश को मुंतकिल कर दिया होगा। हमें कोई जरूरत नहीं है मेरी माए और बहने, जब किसी घर के सामने बालू का जो है लोड उतरता है, खम्बियाँ उतरती हैं और तामीरी काम होता है, कीमती से कीमती मार्बल पत्थर लगाया जाता है, तो मैं कहता हूँ कितनी जवानी काम आएगी, कितने दिन इस घर में रहना है। अगर अल्लाह तबारक ताला ने ये कह दिया हो इसराफील अलैहिस्सलाम के सूर फूकने तक इस मकान के अंदर रहना है, तो चलो भाई कीमती से कीमती जो है पत्थर लगाया जाएगा और कीमती से कीमती साजो सामान इसके अंदर लगाया जाएगा। मैंने आपको बताया ना
कि जब यहाँ मैंने बयान शुरू किया हाजी करीमुल्लाह साहेब रहमतुल्लाह अलैह के जमाने के अंदर, मुकम्मल खड़ी जमाने के अंदर, अब मैं जिस उम्र के अंदर पहुँचा हूँ, ऐसा नहीं है कि मैं दादा बन चुका हूँ, नाना बन चुका हूँ, लेकिन अल्लाह की कसम मैं जिंदगी की हकीकत को समझ चुका हूँ। और जब मुड़कर वो मरहला देखता हूँ कि हाजी करीमुल्लाह साहब हयात थे और बुध के दिन बच्चों को चिल्लर पैसे देकर घरों के अंदर दावत के लिए, पैगाम पहुँचाने के लिए भेजते थे, हमारे इस्तकबाल के लिए सड़क पर खड़े होकर अपनी मुस्कुराहट के साथ और अपनी खुश दिली के साथ हमें सीने से लगाते थे, वो हमें वो मंजर याद है। लेकिन ऐसा नहीं है कि 100-200 साल पहले का वाकया, कुछ साल पहले हमारी तबीयत क्या थी, हमारी आंखों की कैफियत क्या थी, हमारे जिस्म की कैफियत क्या थी। अल्लाह की कसम दुनिया की हर चीज अब बदमजा लगती है सिवाय आखिरत के और सिवाय जो है मरने के बाद की जिंदगी के। हम सारे हिंदुस्तान घूमते हैं, हम आगरा जाएंगे ताजमहल की तमन्ना नहीं होगी, दिल्ली जाएंगे लाल किले की तमन्ना नहीं। अब सिर्फ बुजुर्गों को देखो, औलिया से दुआ करो। इस मुख्तसर से ब्रेक के अंदर, इस मुख्तसर से जिंदगी के अंदर हमने बहुत कुछ पा लिया और बहुत कुछ खो लिया। मैं नहीं चाहता हूँ कि आप अपनी जिंदगी के अंदर आखिरत को खोलें, अपनी खबर की जिंदगी को खोलें। बहुत तेज रफ्तारी के साथ, बहुत तेज रफ्तारी के साथ हम अपनी खबर की तरफ रवा दवा है। दुनिया के खिलौने से धोखे में आने की जरूरत नहीं। जैसे हजरत मूसा अलैहिस्सलाम जब फिरौन के गोद के अंदर थे तो फिरौन की भी दाढ़ी थी। बड़े बदकिस्मती की बात ये कि आज के मुसलमानों के दाढ़ी नहीं और फिरौन अपने चेहरे पर दाढ़ी रखता था। दाढ़ी रखना वजाहत की निशानी, दाढ़ी रखना बुजुर्गी की निशानी, दाढ़ी रखना बड़े इंसान होने की निशानी, दाढ़ी रखना मर्दाना निशानी। आज बड़े अफसोस की बात यह है कि उस वक्त का फिरौन दाढ़ी रखता था और आज के मुसलमान गड़े चेहरे से नबी की सुन्नत तराश कर पेशाब की नाली के अंदर डाल देते हैं। तो बहरहाल हजरत मूसा अलैहि सलाम उस दाढ़ी को पकड़ कर खींचते थे। फिर उनको शक हुआ, अरे भाई ये तो अभी से मुझे मार रहा है, थप्पड़ मार रहा है, गाल खींच रहा है, दाढ़ी खींच रहा है। कहा कि इसका इम्तहान लेंगे, एक तबक के अंदर हीरे जवाहरात रखे और एक तबक के अंदर उसने अंगार के डल्ले रखे। अब जाहिर सी बात है हीरे जवाहरात उनकी चमक अंगार के डल्लों के सामने कम होती है। अंगार के डल्ले एकदम शोला पोश होते हैं और उसके अंदर चमक दमक ज्यादा होती है, हरारत ज्यादा होती है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के सामने रखा गया तो हीरे जवाहरात एक बच्चे को क्या लेना देना, बच्चे का क्या काम है। आप बच्चे के सामने 500 की नोट रखें और बच्चे के सामने कैडबरी चॉकलेट रखें और आप एक छोटा सा 1-2 रुपए का चॉकलेट रखें, टॉफी रखें, वो 500 की नोट नहीं लेगा, बच्चे को टॉफी चाहिए। तो बच्चे के सामने खिलौने की चीज आग था, अंगारा था। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम अंगारे को उठाए और मुंह में डाल लिया और डालते ही जला तो फौरन बीवी आसिया ने उंगली डालकर उसको निकाल कर बाहर कर दिया। इसी वजह से हजरत मूसा अलैहिस्सलाम बात किया करते थे तो जुबान के अंदर लुकुनत थी, यानी जीभ जल जाने की वजह से, जुबान जल जाने की वजह से बात रुक रुक कर आप किया करते थे। मेरी माए और बहने, ये खिलौना अल्लाह ताला ने बनाया है, इस खिलौने के चक्कर में आप देखिए कि हमारे महल्ले के और हमारे खानदान के और हमारे इलाके के कितने लोग इस खिलौने का शिकार, इस जादूगर का शिकार हो चुके हैं। यहाँ पर दीनी इज्तमा होता है। अब तो मेरी माए और बहने कुछ कॉलेज जाने वाली और कुछ यूनिवर्सिटी जाने वाली और कुछ डिग्री करने वाली बच्चियाँ भी तो होंगी और उनको समर हॉलीडेज हुआ होगा, एग्जाम हो चुके होंगे। तो होना तो ये चाहिए था कि माँ अपनी कॉलेज में पढ़ने वाली बच्ची को यहाँ कर ले आते, खाला अपनी भांजी को लेकर आते, ये सब आकर यहाँ दीन की बातें, आखिरत की बातें, कब्र की बातें, कि दुनिया में कितने दिन रहना है। मैंने कहा कि मुझको ताज्जुब होता है कि भाई इतना कीमती मकान बनाकर ये क्या करेगा, क्या करेगा, कितने दिन रहेगा और मरने के बाद इसकी औलाद इसको अल्लाह के रास्ते में लगाएगी नहीं, औलाद लड़ेगी मरेगी, मुकदमात गैरों की अदालत के अंदर जाएंगे, काफिरों की अदालत के अंदर जाएंगे। और बड़ा भाई कहेगा मेरा ग्राउंड फ्लोर, वो कहेगा मेरा ये फ्लोर, और बाप को कब्र के अंदर पिट रहा है, माँ पिट रही है,
कोई तीन कुल पढ़कर इस माँ को सवाब पहुँचाने वाला नहीं और इस बाप को सवाब पहुँचाने वाला नहीं। मेरी माँ और बहने, ये सब बढ़ावे देश है। घरों के अंदर अगर आपके जो है ऐसे बच्चे बच्चियाँ जो बयान सुनने के लायक हैं, इस तमाम शिरकत के लायक हैं, अरे सारी जिंदगी गैरों की स्कूल के अंदर वंदे मातरम जना गना गना और जी पार दादी और फिर सी पार क्या क्या ये तो पढ़ रहे थे। जरा सहाबी की बात तो सुन लें, नबी की बात तो सुन लें, कुरान की बात तो सुन लें, हदीस की बात तो सुन लें, जन्नत जहन्नम की बात तो सुन लें। मेरी भाई और बहने, अगर वो दीन पर ना चलें और इसी हालत के अंदर उनकी मौत आ जाए, उनको जितना अजाब होगा, याद रखें पैदा करने वाली माँ को भी इतना अजाब होगा और जन्मने वाले बाप को भी इतना अजाब होगा। ये ना समझें कि हमारी औलाद खून से अलग है। हमारी औलाद हमारे खून का हिस्सा है, हमारे जिस्म का टुकड़ा है। ये ऐसा नहीं हो सकता एक आदमी जन्नत में जाए, हाथ तो दोजख में जाए, पैर दोजख में जाए और फिर मुंडी जन्नत में जाए, पेट जन्नत में जाए और दिल जहन्नम। ऐसा नहीं हो सकता। नहीं, कहीं सुना आपने इंसान पूरा का पूरा या तो जन्नत में जाएगा या तो पूरा का पूरा जहन्नम के अंदर जाएगा, कुछ पार्ट जन्नत में और कुछ पार्ट जहन्नम में। ऐसा आज तक हुआ नहीं, हो भी नहीं सकता। तो फिर ये लड़की हमारा हिस्सा है, ये लड़का हमारा हिस्सा है, हम जन्नत में जाए और वो दोजख के अंदर जाए। हाँ, हो सकता है। कब? हमने उनको दीन की तालीम दी, इज्तिमा में बुलाने की बात कही, हमने बच्ची से कहा कि तुम्हें कैडबरी चॉकलेट चाहिए था ना, तुम आओ इज्तिमा में, आओ चार शिवे के बयान में, हम तुम्हें कैडबरी चॉकलेट देंगे। बच्चे ने कहा हमें साइकिल दिलाओ। हाँ, तुम जो है समर क्लासेस अटेंड करो, तुम नमाज का तरीका सीखो, तुम दुआए कुनूत सीखो, तुम सूरह यासीन बरजुबानी सुनाओ, सूरह वाकिया सुनाओ, सूरह रहमान सुनाओ, हम तुम्हें साइकिल लेकर देंगे। मेरी माए और बहने, ना ये सुनना काम आएगा, ना चांदी काम आएगी, ना रुपया काम आएगा, ना पैसा काम आएगा। मेरी माए और बहने, हम किस खेत के मूली हैं बताए? हमारे पास क्या है? हम नबी के घराने के हैं, हम रसूल के घराने के हैं, हम वलियों के घराने के हैं, हम फिराने पीर रहमतुल्लाह अलैह के पेट में पैदा हो गए, हम जुनेद बगदादी के घराने में पैदा हो गए। हमारी क्या वक्त, हमारी क्या हैसियत मेरी माए और बहने? अल्लाह के हबीब पाक जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लम, तमाम नबियों के सरदार, तमाम रसूलों के सरदार, तमाम इमामों के सरदार, सईदुल अव्वलीन, सईदुल आखरीन, खातमुल अंबिया, साकीए कौसर, शाफीए महशर, जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लम अपनी साहिबजादी को बुलाकर अपने विसाल मुबारक से पहले उनके कान में एक बात कहते हैं तो वो रो पड़ती हैं और दूसरे कान में दूसरी बात कहते हैं वो हंस पड़ती हैं। उसके बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल मुबारक हो गया। हजरत फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से पूछा गया, अरे फातिमा बताइए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की साहिबजादी, कौन सी बात सुनकर आप रो पड़ी और कौन सी बात सुनकर आप मुस्कुरा उठी? तो कहा हजरत फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने, क्या है हमारे पास, आज हमने फजर की नमाज पढ़ी, आज हमने जोहर की नमाज पढ़ी, सुबह से लेकर अब तक क्या हमारा सर दुपट्टे से ढका रहा, ओढ़नी से ढका रहा? हमारे घर में टीवी नहीं चली, गाना नहीं चला, नाच गाना नहीं हुआ, हमने गीबत नहीं की, हमने किसी की तोहमत नहीं की? क्या है, क्या है हमारी जिंदगी, किस खेत के मूली है? हजरत फातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा नबी की नस्ते जगर, नबी की टूर गजर, नबी सफर में जाते हजरत फातिमा के घर जाते, नबी सफर से आते हजरत फातिमा के घर जाते, इतनी मोहब्बत, इतनी मोहब्बत। बुलाकर कहा, अरे फातिमा तो कौन सी बात की रो पड़ी? हजरत फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने फरमाया, मेरे हबीब, मेरे महबूब, मेरे अब्बा हुजूर, मेरे वालिद ने मुझे कान के अंदर कहा, अरे फातिमा अगर तुझे दौलत चाहिए दौलत ले ले, रुपया चाहिए रुपया ले ले, पैसा चाहिए पैसा ले ले, कोठी चाहिए कोठी ले ले, ये ना कहना कि तेरा बाप मोहम्मद तुझे ऐसे ही जो है फकीर बनाकर रखकर दुनिया में चला गया। मैं अल्लाह से दुआ करूंगा, अल्लाह तुझे सर भी दे देगा, जेवर भी दे देगा, जमीन भी दे देगा, कोठी भी दे देगा, बंगला भी दे देगा। फातिमा इसके बाद तुझे दुनिया की कोई परेशानी मरते तक नहीं होगी, लेकिन कल कयामत के दिन
جب تیرے نام اعمال کو تولا جائے گا، ایک سبحان اللہ کی کمی ہوگی، ایک الحمدللہ کی کمی ہوگی، یہ نہ کہنا فاطمہ میرا باپ محمد تھا صلی اللہ علیہ وسلم، یہ کہنا تجھے کام نہیں آ سکتا۔ بتائیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیٹی کو کام نہیں آ رہے ہیں، کیا آپ کا خاوند آپ کو کام آئے گا؟ باپ ہم کو کام آئے گا؟ ہماری ماں ہم کو کام آئے گی؟ نہیں میری مائیں اور بہنیں، کوئی کسی کے کام آنے کے نہیں۔ پوچھا گیا وہ کون سی بات ہے جسے سن کر آپ مسکرا اٹھیں؟ فرمانے لگی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ فاطمہ میرے جانے کے بعد سب سے پہلے تم جو ہے میرے خاندان میں مجھ سے آ کر ملو گی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وصال مبارک کے دو ڈھائی سال کے اندر ظاہر حضرت فاطمہ کا انتقال ہو گیا اور خاندان میں سب سے پہلے آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے جا کر ملی۔ تو یہ جب سنا تو آپ کو مسرت ہوئی کہ چلو میرے اور ابا کے درمیان زیادہ جدائی نہیں، دو ڈھائی سال ہی کا تو عرصہ ہے، کہ فوراً میں اپنے آپ سے جا کر مل گئی۔ میری مائیں اور بہنیں، اس لیے اس دنیا کے کھلونے کے چکر میں نہ پڑو، نمازوں کا اہتمام کرو، پردے کا اہتمام کرو، صبح و شام اللہ کے نام کے ساتھ شروعات کرو، گھر کے اندر خیر و برکت ہوگی۔ ابھی کل میری مائیں اور بہنیں الیکشن کا موقع ہے، ہمارے مفتی عمران صاحب جو میری غیر موجودگی کے اندر یہاں آیا کرتے تھے، انہوں نے بتایا کہ اس عنوان پر انہوں نے بات کی ہے، آپ جو ہے خواتین اور آپ کے گھر کے حضرات اس پر عمل کریں، ووٹ کا استعمال ضرور کریں۔ اور پھر میری مائیں اور بہنیں کہ جو فرقہ پرست مطلب جو اسلام مسلمان دشمن جماعت ہے، اسے اور اس کے جتنے حامی ہیں ان کو چھوڑ کر جس جماعت سے مسلمانوں کو فائدہ ہو سکتا ہے، آپ استخاری کی نماز پڑھیں، وضو کریں، کلی وقتلی پڑھیں اور پردے کے ساتھ آپ بھی جائیں اور جا کر آپ اپنا حق ضرور استعمال کریں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں دنیا کے دھوکے سے ہماری حفاظت فرمائے، اللہ جنت کی محبت دل میں پیدا فرمائے، آخرت کی محبت پیدا فرمائے، اللہ تعالیٰ قبر کا خوف دل کے اندر پیدا فرمائے، اللہ تعالیٰ دنیا کی لذتیں دلوں سے نکال دے، آخرت کی لذتیں پیدا فرما دے۔ آمین واخر دعوانا الحمدللہ۔